क्या आपका वीडियो भी बिना साउंड इफेक्ट का बोरिंग लगता है? ये 3 सीक्रेट साउंड इफेक्ट वेबसाइट आपके वीडियो एडिटिंग को नेक्स्ट लेवल तक ले जा सकता है। पहला वेबसाइट है माइस्टर। इसमें आपको कॉमेडी से रिलेटेड, टेक गैजेट से रिलेटेड आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिल जाएगा, वो भी फ्री में, एक क्लिक में आप डाउनलोड कर सकते हैं। सेकंड वेबसाइट है मिक्सकिट। इसमें आपको फ्री साउंड इफेक्ट एंड सिनेमैटिक साउंड आपको मिल जाता है, जो कि आपके वीडियो एडिटिंग को चार चांद डाल सकता है। साथ ही थर्ड वेबसाइट है बीबीसी साउंड इफेक्ट। गूगल पे सर्च करके लिंक पे क्लिक करो और तुम्हें हर तरीके के साउंड इफेक्ट मिल जाएगा कैटेगरी वाइज, जिसे तुम सुनो और डाउनलोड करो बिल्कुल फ्री में। वीडियो में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरह का वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके।